जी गाइस, हम आ गए हैं भैया के दुकान पे। और दुकान पे ये लॉयड का एसी है और इसी का सर्विस करना है। और हम पैनल तो खोल दिए हैं और आगे पूरा पैनल खोल के आपको सर्विस करके हम दिखाएंगे। लेकिन ये भैया का एसी बहुत ज़्यादा ही गंदा हमको लग रहा है। और आगे देखिए, हम निकाल के पैनल आपको दिखा रहे हैं कि कितना ज़्यादा गंदा है ये एसी। ये देखिए, हमने पैनल निकाल दिया है और आप देख सकते हैं कि एसी का कॉइल पूरा ब्लॉकेज है। और आप देखिए, और इसका फ्लोर मोटर भी पूरी तरह से गंदगी से भरा हुआ है। चलिए इसको सर्विस करके उसके बाद आपको दिखा रहे हैं। सर्विस कर रहे हैं इस एसी का और करके आपको दिखा रहे हैं कि क्लीन हुआ है कि नहीं। आगे आप बने रहिए। और इसका सर्विस हमने कर दिया है और आप देखिए कि पूरा कॉइल क्लीन हो गया है अच्छी तरीके से कॉइल को। और इनके जो ब्लोअर होता है उसको हमने पूरी अच्छी तरीके से क्लीन कर दिया है। आप देख लीजिए कि ब्लोअर पूरा एकदम क्लीन हो गया है और कॉइल इनका पूरा क्लीन हो गया है। और अब इसको आउटडोर को धो के आपको दिखा रहे हैं। आउटडोर पे हम आ गए हैं, आउटडोर को हम क्लीन कर रहे हैं। क्लीन करके आपको आगे दिखा रहे हैं। आउटडोर गंदा था लेकिन बहुत कम गंदा था, बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था। चलिए आउटडोर क्लीन करके उसके बाद एसी का पैनल करके आपको दिखा रहे हैं। एसी का पैनल हमने कर दिया है और एसी को